हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल टेक्निकल नॉलेज सॉल्यूशन में। तो दोस्तों आज हम जो है आपको टीवीएस कीबोर्ड जो कि एक प्रोफेशनल कीबोर्ड है उसको आज हम अनबॉक्सिंग करके बताएंगे। अभी हमने इसको जो टीवीएस का कीबोर्ड है इसको जो है अभी परचेस किया है। दोस्तों बताते हैं इसके अंदर क्या है और हम कैसे हम इसको अनबॉक्सिंग करेंगे। तो बन रही है, पहले हम इसको जो है अनबॉक्सिंग कर देते हैं। देखिए दोस्तों, इसको जो है ये टीवीएस का कीबोर्ड हमने जो है अमेजन से परचेस किया हुआ है, क्योंकि काफ़ी अच्छा कीबोर्ड है ये। तभी हम इसको जो है परचेस इसको अनबॉक्सिंग कर रहे हैं। इसको हम कर देते हैं साइड में। ये दोस्तों हमारा जो बिल है इसको भी हम अभी कर देते हैं साइड में। और ये देखिए दोस्तों गोल्ड प्राइम गोल्ड रेसिडेंस आपको दिख रहा होगा। गोल्ड प्राइम गोल्ड रेसिडेंस ये जो है बहुत ही दोस्तों ये है, इसको हम जैसे ये देखिए गोल्ड प्राइम डस्ट रेसिडेंट 50 मिलियन की स्टॉक्स, तो वो की मैकेनिकल कीबोर्ड है दोस्त ये। तो इसको जो है अभी हम अनबॉक्स कर लेते हैं, फिर आपको बताते हैं कि इसके अंदर की क्या फैसिलिटी है और किस प्रकार ये दिखता है। आपके जो है नॉर्मल कीबोर्ड से ये किस प्रकार अलग है ये दोस्तों। वाह, बहुत बढ़िया। ये देखिए निकाल ली ये बॉक्स को, अभी हम कर लेते हैं साइड में। ये देखिए दोस्तों टीवीएस गोल्ड प्राइम भारत, क्योंकि हमारा इंडिया मेक इन इंडिया है ये कीबोर्ड। फिर हम इसको जो है अनबॉक्सिंग, बहुत अच्छा कीबोर्ड है दोस्तों ये। अभी हमने इसको मंगाया है कि अमेजन से परचेस किया है। देखिए दोस्तों वीडियो को स्किप मत करिए, आप पूरा वीडियो देखिए ताकि आपको पता चले कि कीबोर्ड की क्या खासियत है और कीबोर्ड कितना अच्छा है ये। तो हम तो पॉलीथीन से बाहर कर दे रहे हैं अभी। देखिए दोस्तों बाहर कर दिया, ये देखिए दोस्तों। तो अभी हम बाहर कर देते हैं, तो पॉलीथीन को हम जो है अलग कर देंगे, कर देते हैं अभी। तो देखिए दोस्तों कितना क्लीन टीवीएस का इलेक्ट्रॉनिक्स कीबोर्ड है, जो कि मैकेनिकल कीबोर्ड है दोस्तों। ये देखिए आप इसके कीज, ये देखिए इसमें नंबर दिया हुआ है कस्टमर केयर का, टीवीएस का गोल्ड प्राइम केबीडी है ये। बहुत अच्छा दोस्तों, ये लिखा हुआ है देख लीजिए आप, मेड इन इंडिया इसमें लिखा हुआ है, ये इंडिया का है ये दोस्तों। बहुत अच्छा कीबोर्ड है, प्रोफेशनल। अगर आप गेमिंग करना चाहते हैं या टेक अच्छा टाइप राइटर बनना चाहते हैं या आप तो कोई प्रोफेशनल काम करते हैं तो ये बहुत अच्छा है। आप इसकी दोस्तों आवाज़ सुन लीजिए। ये देखिए दोस्तों, ये दोस्तों डस्ट वैसे इसमें डस्ट जाएगी तो ये खराब नहीं होगा। ये दोस्तों सालों साल चलने वाली चीज़ है, ये खराब बिल्कुल भी नहीं होता है। अगर ये दोस्तों खराब भी होता है तो इसकी जो कीज़ हैं वो कुछ कुछ कीज़ जो है खराब हो जाती है, तो आप उसको रिप्लेस करा सकते हैं सर्विस सेंटर पर जाकर, इसको आप रिप्लेस करा सकते हैं। तो दोस्तों बहुत अच्छा जो है ये कीबोर्ड है प्रोफेशनल के लिए। अभी हमने अमेजन से इसको परचेस किया है। इसकी जो केबल है वो 1.5 मीटर लगभग केबल है, इसकी केबल अच्छी है, 1.5 मीटर इसकी केबल दी गई है। और काफ़ी अच्छा जो है कीबोर्ड है, फास्ट वर्क करता है। इसमें अब जो आप जो टाइपराइटर सीखना चाहते हैं, आपके हाथ अच्छे जमते हैं, इसमें उलझते नहीं है। नॉर्मल कीबोर्ड में क्या होता है दोस्तों, जो कीबोर्ड है वो कुछ कुछ कीज उसमें दबी रह जाती है या अड़ जाती है, तो वो ठीक से काम नहीं करती है। तो ये दोस्तों इसमें इसकी कीज है, इसमें स्प्रिंग लगे हुए हैं, मैकेनिकल कीज है पूरे तरह से। ये गोल्ड प्राइम का टीवीएस इलेक्ट्रॉनिक है, इसमें कभी कीज जो है वो उलझती नहीं है, बिल्कुल बेहतरीन कीबोर्ड है।
अभी हमने इसको, आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे, अभी हमने इसको अमेजन से प्राइस किया है 2500 रुपये का दोस्तों, 2498 रुपये का ये हमें पड़ा है। दोस्तों ये बहुत महंगा कीबोर्ड है, कीबोर्ड थोड़ा महंगा है, लेकिन दोस्तों ये सालों साल चलने वाला कीबोर्ड है। इसमें आप इसको मंगाकर आप सालों साल इसको चला सकते हैं, ये कभी ख़राब नहीं होता। अगर कुछ चीज़ इसमें ख़राब होती है तो आप इसको सर्विस सेंटर पर जाकर आप इसको रिप्लेस करा सकते हैं, या कंप्यूटर रिपेयर वाले के पास आप जाकर इसको रिपेयर करा सकते हैं। बहुत अच्छा कीबोर्ड है, प्रोफेशनल है। दोस्तों हम शुरू से भी इसको यही यूज़ करते आ रहे हैं हमारे सेंटर पर। हमारे पास 2 पुराना भी कीबोर्ड है दोस्तों, वो मैं भी इसको बता देता हूँ आपको। ये देखिए दोस्तों, ये हमारा जो है पुराना कीबोर्ड है, देखिए आप, ये भी टीवीएस इलेक्ट्रॉनिक्स गोल्ड भारत का जो है ये वही कीबोर्ड है सेम। ये देखिए, ये भी दोस्तों इसको काफ़ी बहुत टाइम से, इसको कम से कम दोस्तों 5-6 साल हो चुके हैं लगभग। अभी भी ये जो है हमारे पास वर्क कर रहा है। हमारे पास दोस्तों वर्क ज़्यादा है, ऑपरेटर्स ज़्यादा है, तो हम अभी सभी सिस्टम पर जो है कुछ इस तरह का ही कीबोर्ड यूज़ करते हैं। हमारे पास पहले भी ये जो है इस तरह का कीबोर्ड था, तभी ये जो अभी फाइन वर्क कर रहा है, तो अभी हमने, ये तो है ही सही, उसके बाद हमने एक और नया फ्रेश कीबोर्ड जो है यूज़ किया है, अभी मंगाया है। फर्नीचर की प्राइस दोस्तों 2498, 2500 रुपये जो है वो आप इसमें देख सकते हैं दोस्तों अमेजन से। इसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूंगा, तो आप वहाँ जाकर इसको जो है मंगवा लीजिए। दोस्तों अगर आप टाइपिंग अगर सीखना चाहते हैं, एक कोई गेमिंग करना चाहते हैं, तो ये कीबोर्ड आपके लिए बेहतरीन है। ये कीबोर्ड आप मंगा सकते हैं, बहुत ही अच्छा कीबोर्ड है दोस्तों, हैवी कीबोर्ड है। आप कितना भी इस पर लोड, कितना भी वजन दे दीजिए, ना तो हलेगा ना कीजिएगा कुछ भी। ये दोस्तों एक नंबर कीबोर्ड है, ये बहुत ही बेहतरीन कीबोर्ड है, मैकेनिकल है, किसी चीज़ की आवाज़ भी आप इसमें सुन सकते हैं। ये देखिए नहीं उठेगी, बहुत ही बेहतरीन कीबोर्ड है, और अच्छा कंपनी ने इसको मेड इन इंडिया है। इसके जो बॉक्स है इस पर देख लीजिए, सिर्फ 50 मिलियन की स्टॉक्स है इसके अंदर। और ये देखिए 1 ईयर की दोस्तों इसमें वारंटी भी आती है, 1 ईयर की इसमें वारंटी भी आ रही है, लेकिन इस वारंटी की जरूरत ही नहीं पड़ती, क्योंकि ये खराब होता ही नहीं है कीबोर्ड। इसकी कीबोर्ड जो है वो खराब होता ही नहीं, बहुत क्योंकि बेहतरीन कीबोर्ड है। अगर आप भी इस कीबोर्ड को मंगाना चाहते हैं, तो आप अमेजन से आप इसको ऑर्डर कर सकते हैं। अमेजन से आप इसको ऑर्डर कीजिएगा, तो ये आपको जो है वहाँ पर मिल जाएगा। अभी ये देखिए, आपको सिस्टम पर बता देते हैं हम। अभी हमने सिस्टम पर खोल रखा है, देखिए टीवीएस इलेक्ट्रॉनिक्स गोल्ड प्राइम मैकेनिकल वायर्ड कीबोर्ड टचटफ कीबोर्ड 2498 दोस्तों इसकी प्राइस है। इसमें दोस्तों आप अलग अलग सेलर्स के माध्यम से इसमें आप प्राइस देख सकते हैं, कुछ अलग अलग प्राइस में घटती बढ़ती हो सकती है। तो बहुत ही महंगा दोस्तों कीबोर्ड है, और काफ़ी अच्छा कीबोर्ड है दोस्तों ये। अगर आपको खरीदना है तो आप अमेजन पर इस पर खरीद सकते हैं। बहुत ही बेहतरीन कीबोर्ड है दोस्तों। मैं बता रहा हूँ आपको कि दोस्तों मैं इस कीबोर्ड को 4-5 साल से इसको इस्तेमाल कर रहा हूँ, मुझे इस कीबोर्ड में कोई भी परेशानी नहीं आई है। और मेरी जो टाइपिंग देखेंगे आप, मेरी टाइपिंग की स्पीड भी आप देखकर चौकन्ना रह जाएंगे। मेरी टाइपिंग स्पीड का भी मैं आपको अगले वीडियो में आपको बता दूंगा। मैं दोस्तों इसी कीबोर्ड से जो है टाइपिंग सीखा हूँ, और इसी कीबोर्ड से मेरे हाथ जो है बिल्कुल सरल भाषा में कहें तो राउस हुए हैं। तो अगर आप भी टाइपिंग सीखना चाहते हैं, और अगर आप किसी भी MP ऑनलाइन या CSC वर्क कर रहे हैं, तो आप ये TVS का गोल्ड प्राइम कीबोर्ड मंगाइए, जो सालों साल चलता है, ख़राब नहीं होता। तो आपको वन टाइम आपको इसका पेमेंट देना होगा, वन टाइम आप इसको पेमेंट करिए, और आप बस आनंद लीजिए। ये ख़राब तो दोस्तों बिल्कुल भी नहीं होता है। तो ये ख़राब दोस्तों बिल्कुल भी नहीं होगा हमारा। मैंने आपको पहले बता दिया है कि हमारे पास भी जो है पुराना भी एक कीबोर्ड है, सेम देख लीजिए आप दोस्तों। ये नकली कीबोर्ड नहीं है, ये भी सेम इसी का ही कीबोर्ड है, जो काफ़ी टाइम हमने पहले इसको मंगाया था, जो कि आप इसकी कंडीशन भी देख सकते हो दोस्तों। इसमें किसी भी प्रकार का कोई भी दिक्कत नहीं है। आप इसकी कंडीशन देख लीजिए दोस्तों, ये इसको 4-5 साल लगभग हो चुके हैं, कहीं से टूटा फूटा बिल्कुल भी नहीं है दोस्तों। ये देखिए आप, कुछ भी इसमें प्रॉब्लम नहीं है, ये देख सकते हैं आप, बिल्कुल ये नया जैसे ही लग रहा है। अगर थोड़ा सा इसको आप
केमिकल से कुछ साफ कर दें तो बिल्कुल नया जैसा हो जाएगा। अभी इतना टाइम तो रहता नहीं दोस्तों, लेकिन बढ़िया कीबोर्ड है, आप इसको ऑर्डर कीजिए और मंगाइए। मैं तो यही कहूँगा कि आप यही कीबोर्ड आपको सभी को इस्तेमाल करना चाहिए। तो दोस्तों मेरे पास ये एक और कीबोर्ड है, ये मेरे को बता देता हूँ। ये डेल का कीबोर्ड है मेरे पास, देख सकते हैं डेल का जो है डेल कीबोर्ड है मेरे पास। ये भी दोस्तों काफ़ी अच्छा कीबोर्ड है, लेकिन ये थोड़ा सा सस्ता है। इसमें दोस्तों ये मैकेनिकल कीबोर्ड नहीं है, इसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है। इसमें कभी कभी कीज क्या है गुज्जे लग जाती है, क्योंकि इसमें मैकेनिकल नहीं है, ये स्प्रिंग नहीं लगे होते हैं इसके अंदर। ये भी बाकी अच्छा कीबोर्ड है, लेकिन उससे बेहतर यही कीबोर्ड। मैं आपको राय दूंगा कि आप अगर आपको कीबोर्ड खरीदना है, आप वन टाइम पेमेंट कीजिए और टीवीएस का ही गोल्ड प्राइम कीबोर्ड परचेस कीजिए। टीवीएस का ही आप गोल्ड भारत का टीवीएस ही आपको परचेस करना है। ये बहुत ही बेहतरीन कीबोर्ड है, इलेक्ट्रॉनिक्स कीबोर्ड है, डेस्कटॉप पीसी मैकेनिकल है। अगर आप इसको कीज इसकी खराब भी होती है तो आप इसको रिप्लेस भी करा सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा? अगर आपको ये वीडियो हमारा अच्छा लगता है तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों हम आपके लिए बहुत मेहनत कर रहे हैं, तो आप हमारे चैनल को एक सब्सक्राइब जरूर कर दें और लाइक शेयर जरूर कर दें, ताकि हम इस तरह की वीडियो आपके लिए और बना सकें। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।